أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. صدق اللہ العظیم. محترم بھائیو، دوستو، بزرگو، سورہ فیل یعنی علم تر والی سورت کا یہ درس ہے. عام طور سے یہ سورتیں ہم لوگوں کی نماز میں پڑھتے ہیں، تو ان سورتوں میں اللہ جل شانہ نے کیا بیان کیا ہے جس کو ہم روزانہ پڑھتے اور سنتے ہیں، یہ ہمارے ذہنوں میں ہوگا، تو انشاءاللہ پڑھتے اور سنتے وقت اس کے مطلب اور اس کے مفہوم کی طرف ذہن جائے گا، تو ان عبادتوں میں لذت بڑھے گی اور زیادہ مزہ آئے گا. اللہ جل شانہ فرماتے ہیں، الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل. اے نبی جی، آپ نے نہیں دیکھا کہ اللہ آپ کے رب نے ہاتھی والوں کے لشکر کے ساتھ کیا کیا؟ الم یجعل کیدہم فی تضلیل، کہ اللہ جل شانہ نے ان کے منصوبوں اور ان کے پلان کو بیکار نہیں کر دیا. وارسل علیہم طیرا ابابیل، اور ان پر پرندوں کے جھنڈ کے جھنڈ بھیجے. ترمیہم بحجارت من سجیل، جو پکی ہوئی مٹی کی کنکریاں ان پر پھینکتی تھی. فجعلہم کعصف مأکول، پھر اللہ جل شانہ نے انہیں چبائے ہوئے بھوسے کی طرح سے کر دیا. یہ ترجمہ ہے اس سورت پاک کا. اس میں ہاتھی والوں کے لشکر کا واقعہ بیان ہوا ہے، اور اس واقعے کے تناظر میں اللہ جل شانہ اپنی قدرت انسانوں کو بتلانا چاہتے ہیں. اس سورت کا خاص عنوان یہ ہے کہ اللہ کی قدرت کا مظاہرہ ہو، اور اس کے ضمن میں پھر بہت سارے پیغام دیے گئے. تو اللہ کی قدرت کا مظاہرہ اس سورت میں کس طرح سے ہو رہا ہے، اس کو سمجھنے سے پہلے ظاہر سی بات ہے ہمیں اس کے اندر جو ہاتھی والے لشکر کا واقعہ بیان ہوا ہے اس کا پس منظر ہمیں معلوم کرنا ہوگا. روایتوں میں اس کا جو پس منظر بیان ہوا ہے تاریخ کی کتابوں میں اور روایت کی کتابوں میں، اس کا خلاصہ میں عرض کر دیتا ہوں، پھر اس واقعے کے پس منظر میں انشاءاللہ ہم اس آیت اس سورت کے اندر جو اللہ جل شانہ نے خاص خاص پیغام ہم لوگوں کو دیے ہے اس کی طرف ہم چلیں گے. واقعہ یہ ہے کہ عرب اور اس میں بھی مکہ مکرمہ، اس میں بیت اللہ جس کو کعبۃ اللہ بھی کہتے ہیں، یہ کعبۃ اللہ کی عمارت جو ہے وہ ہے تو سیدنا حضرت آدم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کے وقت سے، لیکن ایک زمانے میں یہ منہدم ہو گئی تھی، صرف اس کی بنیادیں باقی رہ گئی تھی. پھر واپس اللہ جل شانہ کے حکم سے سیدنا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اور ان کے فرزند سیدنا حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اس کو اثر نو تعمیر کیا، جس کا ذکر قرآن کریم میں کئی جگہ پر ہے. سیدنا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے سے مسلسل اس گھر کے طواف اور اس کا حج ہر زمانے میں ہوتا چلا آیا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت سے پہلے بھی عرب کے لوگ چاہے بت پرستی میں مبتلا تھے، لیکن اس کے باوجود حج کے موسم میں حج ضرور کرتے تھے. اس گھر کی تعظیم، اس گھر کے پھیرے لگانا اور اس گھر کے پاس کچھ عبادتیں کرنا، چاہے اس کے طریقے بدل دیے گئے تھے اور اس کے ساتھ کچھ انہوں نے اپنے رسومات اور کچھ بت پرستی کی ترتیبیں بھی لگا رکھی تھی،
लेकिन मजमुई तौर पर इस घर की इज्जत और एहतराम और इस घर का हज हर जमाने में होता चला आया था। चुनांचे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेअसत से पहले के जमाने में भी ये हो रहा था। इसकी वजह से आसपास का जितना इलाका था, जो अभी सऊदीया जितना है, उतना ही अरब नहीं था, अरब बहुत बड़ा था उस वक्त, तो पूरे अरब के अंदर इस घर की इज्जत और एहतराम था और अरब के बाहर भी थी, लेकिन अरब के लोग तो खास तौर से हज के मौसम में उस तरफ जाते थे और फिर वहां तिजारती मेले भी लगते थे और लोग तिजारत भी करते थे। अरब का एक मुल्क उसमें जो अरबी कहलाता था पहले, अब अलग मुल्क के नाम से है, उस वक्त भी पहले अरब का हिस्सा था, फिर अलग हो गया था, जिसको यमन कहते हैं, आज भी यमन के नाम से ही है। उस मुल्क में ईसाई लोगों की बादशाहत आ गई थी, पहले वहां भी ईसाई लोगों की बादशाहत नहीं थी। उसके पास में आप देखेंगे वर्ल्ड मैप के अंदर तो एक रेड सी है, रेड सी करके जो समंदर है उसके दाहिनी तरफ यमन मुल्क है और उसके बाई तरफ हबशा, जिसको आज इथोपिया कहते हैं हम लोग, और जिसका कैपिटल मेरे ख्याल से एडिस अबाबा है। तो वहां एडिस अबाबा और इथोपिया जिसको आज कहते हैं, वहां ईसाई लोगों की हुकूमत थी, सालों से चली आ गई थी। उन लोगों ने किसी वक्त कब्जा कर लिया यमन पर और वहां भी हुकूमत जमा ली। वहां जिस बंदे को गवर्नर के तौर पर रखा था हबशा के बादशाह ने, उसका नाम था अबरहा, और वो पक्का ईसाई था, और ईसाई भी ऐसा कि वो चाहता था कि ईसाइयत ज्यादा प्रमोट हो, और उस वक्त के हिसाब से ईसाई मजहब भी सही था। तो उसने यमन में खूब मेहनतें की कि ईसाइयत प्रमोट हो जाए इसके लिए, लेकिन यमन के जो अरब लोग थे सालों से चले आ रहे थे, वो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बात चले आने वाली नस्ल और उसके जो तौर तरीके थे इबादत के, उसी पर चलने वाले लोग थे, वो ईसाइयत को इतना ज्यादा फॉलो नहीं कर रहे थे। लेकिन अबरहा चाहता था कि ये हो जाए, तो अबरहा ये चाहता था कि ये लोग हमारे यमन के लोग भी वहां जाते हैं मक्के में हज के मौसम में, और वहां जो बैतुल्ला है उसकी तामीर, उसकी ताजीम करते हैं, उसकी इबादत करते हैं, और फिर सारे जगह से लोग मक्के में पहुंचते हैं, तो मक्के वालों को उनको फाइनेंशियल भी फायदा होता है और लोग वहां से बाजारों में कारोबार करते हैं, जिसकी वजह से मक्के की मईशत और इकोनॉमी भी मजबूत होती चली आ रही है। तो ऐसा क्या करूं कि जिसकी वजह से ये सब वहां से हट जाए और मेरे यहाँ आना शुरू हो जाए, ताकि यमन में आए, सना शहर में आए, यहाँ इबादतें करें, यहाँ हम एक बहुत अच्छी तामीर बना देते हैं, यहाँ इबादतें भी लोग करें, हमको फाइनेंशियल फायदा भी हो जाए और ईसाइयत भी प्रमोट हो जाए, ऐसा अब्राहम ने सोचा। इसके लिए उसने एक बहुत शानदार तामीर बनाई। काबतुल्ला कोई इमारत के एतबार से और कंस्ट्रक्शन के एतबार से कोई शानदार तामीर नहीं थी, सादी तामीर थी, लेकिन उसके अंदर तकद्दस और अजमतें थी, लोगों के दिल उसके तरफ फिदा थे पहले से। तो इसने बहुत शानदार तामीर बनाई और फिर लोगों को यह कहना शुरू किया कि अब वहां जाने की जरूरत नहीं है, तुम इसी घर के फेरे लगाओ और यही इबादतें करो और यही तुम हज करते चले जाओ। अब लोग जो है, जो सालों से एक जगह आते जाते रहते हैं, सालों से एक जगह इबादत करते हैं, वो कैसे किसी की बात सुनकर जगह चेंज कर दे अपनी। लोगों ने नहीं माना कि भाई हम क्यों, लेकिन इसने बहुत ज्यादा शिद्दत के साथ कहना शुरू किया, शिद्दत के साथ इसने कि भाई मक्के में जो काबतुल्ला है वहां जाने की जरूरत नहीं है, आप ऐसा करो कि यही इबादत करो यमन में। तब मक्के के लोगों को और अरब के लोगों को गुस्सा आया कि ये किस तरह से हमारा काबा चेंज करना चाहता है। तो जोशीले नौजवान जैसे हर जगह होते हैं, कुछ जोशीले नौजवान को इतना गुस्सा आया कि वहां गए सना में, और जो उसने अबरहा ने अपनी एक इबादतगाह बनाई थी, कलीसा और चर्च बनाया था, और जिसको वो सेकंड काबा के तौर पर पेश करना चाहता था, वहां जाकर उन लोगों ने जोश में और गुस्से में जाकर नजासत कर दी और उस चर्च को बिगाड़ दिया नौजवानों ने, जोशीले नौजवानों ने। हर वक्त ऐसे होते हैं, हालांकि इस्लाम ने कभी भी इसको इसकी इजाजत भी नहीं दी,
इस्लाम इसकी तारीफ करना तो बहुत दूर की बात, इस्लाम इसकी इसको मना करता है, इसकी इजाजत भी नहीं दी कि एक मजहब वाले दूसरे मजहब के लोगों की इबादत गाहों को, दूसरे मजहब के लोगों के माबूदों को, दूसरे मजहब के लोगों के उलमा को और दूसरे मजहब के लोगों के फॉलोअर्स को बुरा भला कहे और उनकी बेहुरमती करे, ऐसा कभी भी इस्लाम ने नहीं कहा। इस्लाम तो इसको मना करता है और इसके पीछे आप देखें कि इस्लामी पूरा डेटा शाहिद और गवाह है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसें हैं कि मना किया गया है और यहां तक मना किया गया है कि तुम उनके बूतों को गालियां मत दो, इसलिए कि वो अपने बूतों के ऊपर गालियां सुनेंगे तो वो बदले में गाली देंगे अल्लाह जल्ल शानहू को। तो अल्लाह को गाली पड़ने का सबब कौन हुए? हम लोग हुए, हमने उनको गाली दी और बदले में गाली दी, तो अल्लाह को गाली होने का सबब आप लोग बनोगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर गाली और बुरे अल्फाज और आपकी गुस्ताखी का सबब आप लोग बनोगे, इसलिए आप ऐसा ना करें कि इनके बुतों को गालियां ना दे, बुरा भला ना कहे। हाँ, आप इस्लाम की तारीफ, इस्लाम की खूबी, इस्लाम के अंदर क्या फायदा है वो लोगों के सामने पेश कर सकते हैं, लेकिन उनके मजहब की, उनके मजहब की बुतों की, इनकी इबादत गाहों की बेहुरमती कभी भी नहीं कर सकते। इस्लामी हुकूमत है वहां पर, यहाँ तो इस्लामी हुकूमत नहीं है, यहाँ पर तो खास तौर से हुक्म है कि कभी भी हम किसी मंदिर से, किसी चर्च से और किसी भी मजहब की इबादत गाह के साथ छेड़खानी नहीं करेंगे। उनके मजहब की इबादत गाह के साथ छेड़खानी करना ये अपने मजहब की मस्जिदों पर छेड़खानी की दावत देने के बराबर है। तो जोशीले नौजवानों ने वहां जाकर नजासत कर दी, यकीनन गुस्सा आने वाला था और वो तो वहां का गवर्नर था और उसके बैक में पूरी हबशा की हुकूमत थी। तो अब्रहा ने इसके इंतकाम के लिए, जब उसने तहकीक की, पता चला कि मक्के से कुछ नौजवान आए थे और उन्होंने ऐसी हरकत की है, तो उसने एक लश्कर तैयार करवाया, अपना जो उसके बैक सपोर्ट में बादशाह था हबशा का, उसको भी पैगाम भेजा कि मुझे कुछ मदद की जाए, मैं एक लश्कर लेकर चढ़ाई करना चाहता हूँ। चुनांचे उसने, हालांकि मक्के की आबादी बहुत ज्यादा नहीं थी और बहुत ज्यादा लश्कर की जरूरत नहीं थी, लेकिन वो अपना रौब कायम करना चाहता था, इसलिए उसने 60,000 का लश्कर तैयार किया और उस जमाने में नहीं होता था ऐसा हाथी वाला लश्कर तैयार किया कि ये लश्कर हाथियों पर जाएगा, और वो लश्कर लेकर चला इस इरादे से कि काबतुल्ला को घिरा दे ताकि किस्सा ही खत्म हो जाए, फिर लोग यहाँ आना शुरू हो जाएंगे। इस इरादे से वो चला, रास्ते में जितने अरब कबीले पड़ते थे उन अरब कबीलों ने मुजाहमत की, उन्होंने मुकाबला करने की कोशिश की, उसको रोकने की कोशिश की, लेकिन वो बड़ा लश्कर लेकर आ रहा था इसलिए मुकाबला करने वालों को शिकस्त हुई और वो उसको रोक ना सके। चुनांचे वो आते आते ताइफ तक पहुंच गया, ताइफ में भी, ताइफ के लोग भी उसका मुकाबला नहीं कर सकते, हालांकि सारे कबीले वाले चाहते यही थे कि काबतुल्ला सलामत रहे, लेकिन मुकाबले की ताकत नहीं थी इसलिए लोग मुकाबला नहीं कर रहे थे। ताइफ वालों ने भी मुकाबले से मना कर दिया, हम कोई मुकाबला नहीं करते, हम तुम्हें रास्ता दिखा देते, तुम्हारा मकसद जो है वो उस तरफ है, यहाँ नहीं है। और ताइफ उस वक्त 3 दिन की मसाफत पे पड़ता था, अब तो बहुत नजदीक हो गया, लोग घंटे भर में पहुंच जाते हैं, लेकिन 3 दिन की मसाफत ताइफ से लगती थी वहां पर। तो ताइफ पहुंच गया, मक्के में भी खबर हो गई थी पहले से, फिर ताइफ से जब आगे चला अब्रहा अपना लश्कर लेकर मक्के और ताइफ के बीच में, जहां पर मक्के वालों के ऊंट चरा करते थे, और उन ऊंटों में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के दादा जान अब्दुल मुत्तलिब के भी 200 ऊंट थे, और ऊंट उस जमाने की बड़ी दौलत थी, कीमती चीज समझी जाती थी, वो ऊंट चरते थे बाहर। तो उसने, अब्रहा ने आकर वो सारे ऊंट पर कब्जा कर लिया और जो चरवाहे थे उन लोगों को भी कैद कर लिया और पैगाम भेजा मक्के में कि हम लोग यहाँ किसी से लड़ने नहीं आए, हम सिर्फ इस घर को तोड़ने के लिए आए हैं, हमारा कोई मुकाबले के लिए ना आए, हम किसी को कुछ नहीं कहेंगे, हम सिर्फ इस घर को तोड़ के चले जाएंगे, इसलिए कोई बीच में ना आना चाहिए। इसने पैगाम पहुंचाया और ऊंट कब्जे कर लिए थे। अब्दुल मुत्तलिब उस वक्त पूरे मक्के के सरदार माने जाते थे, कुरैश कबीला पूरा सरदार था और कुरैश में भी बहुत सारी शाखें थी, उसमें बनू हाशिम जो थे वो खास करके काबा के मुतवल्ली कहे जाते थे, और बनू हाशिम के मेन आदमी थे अब्दुल मुत्तलिब, और उनके ऊंट भी पकड़ लिए थे।
इसलिए अब्दुल मुत्तलिब को उनके पास जाना जरूरी हो गया कि जाकर बात करें। जब सामने से देखा अब्राहा ने कि ये अब्दुल मुत्तलिब जो मक्के के सरदार और काबा के मुतवल्ली है वो आ रहे हैं, उसको किसी ने बोला तो उसने देखा कि ये इतनी जबरदस्त हस्ती नजर आ रही है, खूबसूरत चेहरा है, नूरानी चेहरा है और वजाहत इनके जिस्म और इनकी चेहरे से नजर आ रही है, तो उसके दिल में कदर हुई, वो ऊंट वो हाथी पर से नीचे उतर गया उनसे मिलने के लिए। चुनांचे जब मिला तो अब्दुल मुत्तलिब ने काबतुल्ला की कोई बात ही नहीं की, सीधा कहा कि भाई हमारे ऊंट है, ऊंट वापस कर दो। तो वो सोच में पड़ गया कि मैं इनको बड़ा आदमी समझता था, इनकी इज्जत के लिए मैं हाथी से नीचे उतर आया। उसने कह भी दिया फौरन कि मैं तो तुम ऐसा इज्जतदार आदमी और बड़ा समझदार आदमी समझ के नीचे उतरा था, तुमने तो काबा की बात ही नहीं कि सिर्फ अपने ऊंट की बात की, तुम्हारे दिल में काबा की अहमियत ही नहीं है, सिर्फ ऊंटों की अहमियत है। अब्दुल मुत्तलिब ने जवाब दिया कि भाई वो काबा मेरा घर नहीं है, वो अल्लाह का घर है और उसकी हिफाजत अल्लाह जल्ल शानो खुद जानता है, अल्लाह ही उसकी हिफाजत करेगा, हम कुछ नहीं कर सकते, ऊंट मेरे है इसलिए ऊंट की मैंने बात कर ली है। हाँ इतना मैं वार्निंग देता हूँ कि अल्लाह का घर है, अल्लाह हिफाजत करेगा उसकी, अगर तुम जाके तोड़ना चाहो तो तोड़ लो, लेकिन अल्लाह का निजाम चलेगा। लेकिन उसको तो एक लगी हुई थी आग हसद की, वहां लोग जाते हैं मेरे यहाँ क्यों नहीं आते, हसद की जो आग होती है ना, हर जमाने में हसद लोगों ने किया है और हसद ने लोगों को हर वक्त हलाक किया है। इसकी एक जिंदा मिसाल कुरान करीम ने अब्रहा और हाथी वाले लश्कर के शक्ल में हर जमाने के लोगों को बतलाई है कि हसद करने वाले, हसद मतलब जेलसी, जेलसी सिर्फ जेलसी तक नहीं रहती, फिर जब ये बढ़ती है तो तदबीरें और प्लानिंग होती है सामने वालों को जलील करने की, सामने वालों को रुसवा करने की, और फिर इसी प्लानिंग और इसी तदबीर में वो आदमी खुद ही हलाक हो जाता है और सामने वाले का तो कोई नुकसान नहीं होता। खैर तो इसको तो जोश था अपने इस हसद की आग का, तो इसने फैसला किया कि हम तो जाएंगे आगे। तभी जो मेन हाथी था उसका, जिस पर अब्रहा था, उसका नाम महमूद रखा था उसने, महमूद नामी जो हाथी था उसको चलाना शुरू किया कि भाई चलो आगे, अभी तो मक्का शहर शुरू नहीं हुआ, बाहर है, चरागाहों में है। वहीं से महमूद नामी हाथी को चलाना शुरू किया तो महमूद चला ही नहीं, चल ही नहीं रहा, उसको कोड़े मारे फिर भी नहीं चल रहा, यहां तक के लोहे की सलाइयां उसको मारी गई फिर भी नहीं चला, दूसरी तरफ चलाते तो चलता है लेकिन मक्के की तरफ नहीं चलता। इस पर भी उसे समझ नहीं आई, इसने फिर भी उसको चलाने की कोशिश की, फिर अल्लाह की तरफ से पकड़ आई उसकी। उसी वक्त समंदर की तरफ से, जिस सिमत में समंदर पड़ता है उस सिमत से आसमान में एक अजीब गरीब किस्म के परिंदे आ गए। ऐसे परिंदे न इससे पहले आए थे न इसके बाद में आए। अबाबिल का लफ्ज कुरान ने जिक्र किया है यहाँ पर, तो वो एक अबाबिल नाम का परिंदा है, अभी दुनिया में मौजूद वो अलग है, यहाँ अबाबिल परिंदे का नाम नहीं। अबाबिल का मतलब है झुंड के झुंड, टोले के टोले परिंदों के, अबाबिल का मतलब यहाँ पर ये है। वो एक परिंदा था, मुफस्सिरीन ने लिखा है कि वो कबूतर से छोटा और चिड़िया से बड़ा एक परिंदा था। तो वो परिंदा आ गए, ऐसे बहुत सारे परिंदे आ गए और उस लश्कर जहां पर खड़ा था उसके ऊपर आ गए और उनके चोंचों में छोटी छोटी कंकरियां थी। कुरान ने इसको बेहिजारते मिन सिज्जिल के लफ्ज से जिक्र किया है। मुफस्सिरीन ने लिखा है कि जैसे मसूर की दाल का दाना होता है, इस तरीके के दाने जैसे पत्थर थे और फिर उन परिंदों ने वो पत्थर बरसाए और अल्लाह की कुदरत के वो पत्थर जो परिंदों ने बरसाए थे विदाउट किसी फोर्स के, वो पत्थर गोली से भी ज्यादा काम कर गए, सीधे इंसानों के जिस्म को चीरते हुए नीचे से निकल गए, हाथी पर गिरे तो हाथी को चीरते हुए निकल गए। चुनांचे इतने बड़े लश्कर में बहुत सारे मर गए, अफरा तफरी फैल गए, कुछ हाथी इधर दौड़े, कुछ लोग इधर दौड़े, बहुत सारे वहीं हलाक हो गए, कुछ बच के भागने लगे, तो उनको अल्लाह जल्ल शानहु की तरफ से जब पकड़ आती है तो बीमारियां लग गए और कुछ रास्ते में जाते हुए लुढ़कते मर गए। और ये अब्रहा जो था ये यमन पहुंच, उसको भी बीमारी लग गई, गोश्त निकलने की, गोश्त कट कट के गिर रहा था उसका, चुनांचे वो वापस यमन पहुंचा और वहां जाकर मर गया। तो ये इस वाक्य का जिक्र है इस सूरत के अंदर।
अल्लाह जल्ले शानु फरमाते हैं, ए नबी जी क्या आपने देखा, आपने गौर किया? और सिर्फ नबी जी को नहीं कहा जा रहा, नबी जी के जरिए से पूरी इंसानियत को ये पैगाम दिया जा रहा है, सिर्फ मुसलमानों को नहीं। कुरान सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं है, पूरी इंसानियत के लिए है, और पूरी इंसानियत को ये पैगाम दिया जा रहा है कि आपने गौर नहीं किया कि अल्लाह जल्ले शानु ने हाथी वाले लश्करों के साथ क्या हाल किया। यानी हर जमाने की कितनी भी बड़ी ताकत हो, अल्लाह जल्ले शानु के सामने कोई ताकत कुछ भी वक़्त नहीं रखती। ये इस सूरत का खास पैगाम है, अल्लाह की कुदरत का मुजाहरा कि अल्लाह जल्ले शानु के सामने जो भी आए हैं वो हलाक हुए हैं, पिछले जमाने में हुए हैं, आज के जमाने में भी हो रहे हैं और आगे भी होते चले जाएंगे। आज के दौर की जो बड़ी बड़ी ताकतें हैं, हाथी वाले लश्कर आज के कह लो, आज के जमाने में भी बहुत सारे अब्रहा है, वो हलाक हो रहे हैं और होते चले जाएंगे। अल्लाह के सामने जो लोग भी आएंगे इनका यही हाल होगा। लेकिन जिन लोगों के सामने ऐसे अब्रहा, जिन लोगों के सामने ऐसे हाथी वाले लश्कर है, उन्हें क्या करना होगा? वो कुरान करीम ने मुख्तलिफ जगह पर पैगाम दिए हैं। खैर, इस सूरत के अंदर और भी बहुत सारे मुफीद पैगाम हमारे लिए छुपे हुए हैं। अल्लाह जल्ल शानू ने चाहा इंशाल्लाह उसको सूरह फील की दर्स का दूसरा पार्ट यानी अगले जुमेरात को इंशाल्लाह इस सूरत के अंदर जो खास खास फायदे और खास खास अल्लाह की तरफ से पैगाम हम लोगों को दिए गए हैं, इंशाल्लाह वो अगले दर्स में जिक्र किए जाएंगे। आज एक सवाल है एक भाई का, तो इंशाल्लाह उस सवाल का जवाब देकर दर्स को ख़त्म किया जाता है। सवाल ये है कि जुमे के दिन जुमे की अजान के बाद कारोबार करना क्या हराम है? एक आदमी का ये सवाल है कि जुमे के दिन जुमे की अजान हो जाने के बाद कारोबार करना हराम है। इसका जवाब देने के लिए जो जुमे के दिन जो सूरत पढ़ना फजीलत जिसकी आई है रिवायतों में, सूरह जुमा 28वें पारे में है, दो रुकू की सूरत है, उसका दूसरा रुकू उसकी आयतें हैं वो मैं जिक्र करता हूँ, उसका खुलासा उसमें उसका जवाब मौजूद है। अल्लाह जल्ल शानु फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीन आमनू इज़ा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमा फसअऊ इला ज़िक्रिल्लाहि वज़रुल बैय। कई ईमान वालों, जब तुम्हें जुमे की नमाज के लिए बुलाया जाए, जुमे की नमाज के लिए निदा लगाई जाए, ने आवाज जिसको अजान कहते हैं, फसअऊ इला ज़िक्रिल्लाह, तो उस वक़्त तुम अल्लाह के जिक्र यानी नमाज जुमा की तरफ दौड़ पड़ो। वज़रुल बैय, और जो कुछ तुम कारोबार करते हो उसको छोड़ दो। ज़ालिकुम खैरुल लकुम इन कुंतुम तालमून, इसी किस्म के अल्फाज आगे यही है ना, ज़ालिकुम खैरुल लकुम इन कुंतुम तालमून, कि अगर तुम अजान सुनते ही मस्जिद में जुमे की नमाज के लिए दौड़ पड़ो और अपने सारे कामकाज को छोड़ दो तो ये तुम्हारे लिए बहुत बेहतर है। फिर आगे की आयत में जिक्र किया कि फैज़ा कुज़ियत अस्सला फंतशिरु फिल अर्द वब्तगु मिन फ़ज़लिल्लाह, जुमे की नमाज हो जाए उसके बाद फिर जमीन में फैलो और अल्लाह का फजल यानी रोजी तलाश करो, अल्लाह जल्ल शानु उसमें तुम्हें बरकत देगा। तो इस आयत में साफ तौर से जिक्र है कि जुमे की नमाज के वक्त अजान हो जाए तो तुम दौड़ पड़ो मस्जिद की तरफ और कारोबार छोड़ दो, हुक्म के साथ है। तो इस आयत की वजह से उलमाए किराम ने ये मसला बयान किया है कि जुमे की जो अजान होती है पहली अजान, उस अजान के बाद कारोबार करना मना है। अगर कोई आदमी पहली अजान हो जाने के बाद भी कारोबार कर रहा है, वो ये सोच रहा है कि अभी तो 1 बजे अजान हुई है और 35 को खुतबा होता है और खुतबे के बाद 40 को जमात खड़ी होती है, जाते हैं मस्जिद में भी क्या है, तो उस बीच में वो कुछ कारोबार कर लेता है, कुछ डील कर लेता है, कुछ सौदे कर लेता है, उसमें उसको जो प्रॉफिट होता है वो प्रॉफिट उसके लिए हलाल नहीं है, उसको प्रॉफिट सदका कर देना पड़ेगा। मकरूह तहरीमी कहा है उलमा ने, हराम का लफ्ज नहीं है, हराम से थोड़ा नीचे, इसलिए कि हराम के लिए बहुत पावरफुल दलीलें चाहिए। ये इस आयत में है लेकिन इस आयत के अंदर जो हुक्म है वो इतने लेवल का नहीं है कि डायरेक्ट हराम का लफ्ज बोल दिया जाए, इसलिए उलमा ने मकरूह तहरीमी यानी नाजायज जिसको हम कहते हैं और मना कहते हैं वो लफ्ज इस आयत से निकलता है, इसलिए उलमा ने बयान किया है कि पहली अजान के बाद जिसने जो कारोबार किया और उसको जो प्रॉफिट हुआ है वो प्रॉफिट वो खुद इस्तेमाल ना करे, उसको सदका कर देना जरूरी है। तो ये सवाल जो था, हराम का लफ्ज
सवाल में था, तो हराम नहीं है लेकिन नाजायज कह सकते हैं। पहली अजान के बाद कारोबार करना जुमे के दिन नाजायज है, और उसमें अगर प्रॉफिट कमाया है तो उसको भी सदका कर देना चाहिए। अल्लाह जल्ल शानो में सही समझ अमल की तौफीक नसीब फरमाए। सुभान अल्लाह व बिहमदिही, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिक, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। जज़ाकल्लाहु अन्ना मुहम्मदन व सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम।